ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਦੋਸਤੋ ਇਹ ਤਸਵੀਰਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਇਹ ਪਲਵਲ ਬਾਰਡਰ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਮੱਧ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਹਰਿਆਣਾ ਤੇ ਦਿੱਲੀ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸੋ ਇੱਥੇ ਅੱਜ ਆਏ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਥੋਂ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਆਹ ਵਾਲਾ ਬਲਾਕ ਆ ਜਿਹੜਾ ਆਹ ਰਸਤਾ ਹੈਗਾ ਜੋ ਸਿੱਧਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦਿਖਾ ਦਿਆਂ ਤਾਂ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਨੈਸ਼ਨਲ ਹਾਈਵੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ ਇੱਥੋਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉੱਤਰਾਖੰਡ ਨੂੰ ਯੂਪੀ ਨੂੰ ਅ ਦਿੱਲੀ ਨੂੰ ਹਰਿਆਣੇ ਨੂੰ ਅਤੇ ਰਾਜਸਥਾਨ ਤੇ ਮੱਧ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਇੱਥੋਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਰਾਹ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਸੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇੱਥੇ ਲਾਈਵ ਹੋਇਆ ਐ ਮੱਧ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਜਿੱਥੇ ਕੋਈ ਵੀ ਮੀਡੀਆ ਚੈਨਲ ਨਹੀਂ ਆ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਆ ਦੁਕਾਨ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਅਤੇ ਇਹ ਤਸਵੀਰਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੇਅਰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕਰੋ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਥੇ ਥੋੜਾ ਬੁਲਾ ਰਿਆਂ ਦੀ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਘਾਟ ਲੱਗੀ ਪਰ ਸਾਡੀਆਂ ਔਰਤਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ ਠੀਕ ਆ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕੱਲੇ ਪੰਜਾਬ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੱਧ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਕਿਸਾਨ ਵੀ ਆ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਸੰਬੋਧਿਤ ਹੋਣਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਵੀ ਦਿਖਾਓ ਕਿਉਂਕਿ ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਆਇਆ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਪੰਜਾਬਣ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਮਾਵਾ ਭੈਣਾਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਗਾ ਸਾਡੇ ਹਰਿਆਣਾ ਮੱਧ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੁੜੀਆਂ ਸਾਡੇ ਸਾਡੀਆਂ ਮਾਵਾ ਭੈਣਾਂ ਸਭ ਇੱਥੇ ਆਜ ਆ ਗਿਆ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਮੈਂ ਲਾਈਵ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਪੰਡਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੋ ਮੈਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਲਾਈਵ ਕਰ ਦ ਆ ਸਾਨੂੰ ਮੈਂ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਦਿਖਾਉਣਾ ਮੈਂ ਥੋੜਾ ਬੋਲਣਾ ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਜੁੜੇ ਰਹੋ ਨਾਲ ਮਾੜਾ ਮਾੜਾ ਦੇ ਪੰਡਾਲ ਤੇ ਐਂ ਲਾਈਵ ਚੱਲੀਏ ਬੱਚੀ ਆਹ ਹਾਂ ਹਾਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਰੁਕੋ ਜੀ ਬਾਹਰ ਲੱਗੋ ਅੰਛੇ ਮਾਏ ਹਲੋ ਆਜਾ ਜੀ ਅੱਜ ਗਰੁੱਪ ਵੀ ਤੇ ਕੋਟੀ ਜਿਹੜੇ ਆਉਣੇ ਵਾਲੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹੋ ਤਾਂ ਨਾ ਕਿ ਕਿੰਨੀ ਕੋਟੀਆਂ ਆਏ ਪਰ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਰੱਖ ਕੇ ਉਸਰ ਤੋਂ ਲੋ ਦੋ ਮਾਰੇ ਲਗਾਓ ਦੋ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਕੋ ਜਾਨ ਸੀ ਆਇਆ ਮੈਂ ਕਹੂੰਗਾ ਖੱਤਰ ਮੋਦੀ ਆਪ ਕਹੋਗੇ ਕਿਸਾਨ ਵਿਰੋਧੀ ਖੱਤਰ ਮੋਦੀ ਜ਼ਾਲਮ ਵਿਰੋਧੀ ਖੱਤਰ ਮੋਦੀ ਜ਼ਾਲਮ भाई गुरुप्रीत जी संघर्ष कर रहे वाहगुरु जी, जी की फतेह मैं पंजाब का रहने वाला हूँ और मेरा काम है वैसे तो प्रोफेसर हूं पढ़ाणा मेरा काम है लेकिन अब मैं हर बॉर्डर पे कवरेज करता हूं और जो आंदोलन में ऑब्जर्वेशन होती है तो मैं उसको दुनिया में अपने पेज के माध्यम से यूट्यूब के माध्यम से सोशल मीडिया के माध्यम से पहुंचाता रहता हूं और सो so, हा मैं आपसे कुछ अपना एक्सपीरियंस शेयर करता हूं कि आप पहले तो बधाई के पात्र हो जिन्होंने मध्य प्रदेश और जो मध्य प्रदेश हरियाणा दोनों भाइयों ने मिलकर जो दिल्ली का ये मार्ग बंद किया है आप बधाई के पात्र हो क्योंकि ये आंदोलन अब किसी एक स्टेट का नहीं रहा किसी एक कास्ट किसी एक मजहब का नहीं रहा और ये पूरे अब देश में फैल गया केवल देश ही नहीं पूरे विदेशों में फैला हुआ है और लगातार सरकारें अपनी चाले चलती रहती है कभी उन्होंने इनको बोला कि ये तो एक पर्टिकुलर स्टेट का आंदोलन है फिर बोलने लगे ये दो स्टेट ही है अब बोल रहे हैं कि ये इसमें कुछ अलग तरीके के लोग बढ़ गए हैं सियासी पार्टियां है। पर हमें पता है कि हमने अभी तक किसी भी किसी भी पार्टी का कोई भी प्रवक्ता यहाँ पे किसी भी स्टेट पे बोलने नहीं दिया और मैं पंजाब के बारे में बताना चाहता हूं जब, जब, जब चार जून को पंजाब में आंदोलन शुरू हुआ था तो वहां पे पंजाब में बीजेपी अकाली के दल क्योंकि पहले गठबंधन था एनडीए का उनके लोगों को रोकना जो किसान यूनियन ने शुरू किया तो पंजाब की जो कांग्रेस सरकार थी तो उन्होंने उन पर पर्चे डालने शुरू करिए मैं सबको यही बताना चाहता कि ये सभी पार्टियां अपने सबको पता है कि एक जैसी हैं लेकिन किसी ने परवाह नहीं की थी कि किसी गिरफ्तारी की किसी पर्चे की और पंजाब में जे आंदोलन धीरे धीरे बखना शुरू हुआ उसके बाद टोल प्लाजे बंद हुए उसके बाद रेल रोको आंदोलन शुरू हुआ और आ, आज आप देख सकते हो कि पंजाब के लाखों किसान जो दिल्ली के जो बॉर्डर है वहां पे डटे हुए हैं और हरियाणा में भी आप हरियाणा के रहने वाले हो यहाँ के बीजेपी के जो सरकार ने कितना रोकने की कोशिश की पहले इन्होने पारने की कोशिश की के जे तो जी खालिस्तानी है जे इनके साथ कोई भी हम बात नहीं करेंगे और खट्टर जे बोलता रहा के हरियाणा का कोई भी किसान इस आंदोलन में शामिल नहीं है लेकिन हरियाणा वाले भाईया ने हमारी बहनों ने ये बता दिया खट्टर को के खट्टर तू अकेला है किसान सारे एक तरफ ही है ਸੋ ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਜੈਜੇ ਹਰਿਆਣਾ ਵਾਲੇ ਬਾਈਓ ਨੇ ਹਮਾਰੇ ਜੋ ਖੱਡੇ ਚਾਹੇ ਬਾਹਰ ਮਿੱਟੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਡਾਲੀ ਬੜੇ ਬੜੇ ਕੋਹੰਜੋ ਟਿੱਬਾ ਲਗਾ ਦੀਏ ਸਾਰੇ ਹਰਿਆਣਾ ਵਾਲੇ ਬਾਈਓ ਨੇ ਬੜੇ ਔਰ ਮਾ ਸ਼ਿੰਭੂ ਬਾਡਰ ਵਾਲ ਟਿਕਰੀ ਬਾਡਰ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰੂ ਤੋ ਅੱਜ ਵਾਹ ਪੇ ਹਮਾਰੇ ਹਰਿਆਣਾ ਵਾਲੇ ਬਾਈ ਵਾਹ ਪੇ ਦੁੱਧ ਲਾਤੇ ਨੇ ਵਾਹ ਪੇ ਸਭ ਸਮਝਣਾ चले थे लेकिन वो भी हमारी ट्रैल ही पड़ा है सब कुछ जो हमारे हरियाणा वाले वाले दिल्ली वारे भाई है सब कर रहे हैं पंजाब में आंदोलन चल रहा था तो इसका कोई मंत्री कोई भी बंदा बात करने को राजी नहीं था सबसे पहली मीटिंग हुई किसानों की सात मंत्री चंडीगढ़ लोगों को समझाने पहुंच गए लेकिन किसान आगुओं के साथ एक भी मंत्री मीटिंग में नहीं बैठा और उसके बाद आंदोलन और तेज हुआ फिर नरेंद्र सिंह तोमर वो बैठने गए उसके बाद आंदोलन और तेज हुआ अमित शाह ने बुलाना शुरू कर दिया पहले ये कहते थे कानून बहुत अच्छे है बोलते तो आदमी है लेकिन अब यह मानने लग गए उसमें जो दस में से आठ चीजें तो बिल्कुल गलत है ये खुद मान रही है बीजेपी सरकार अब जो हमारी बड़ी जीत है पहले जो बात नहीं सुनते तो अब ये करने लगे लेकिन किसान पूरे भारत का एक है ये तीनों का तीनों कानून बिल्कुल वापस होने चाहिए रोड बैक होने चाहिए और उसके बिना जो हम दान उगाते उसकी जो प्री होती है जो उसका तो बर्निंग होती है उसका इन्होंने पता नहीं कौन सा इनका कोई सलाह देता है पता नहीं करोड़ करोड़ रुपया उसका जुर्माना ठोकना शुरू कर दिया भी कौन बनेगा और जो बिजली एक्टा और जो हमारी जायज मांगे हैं एमएसपी की बहुत बड़ी मांग है हम यहाँ आए हैं मोदी का धन्यवाद भी करता हूँ हमें हरियाणा वालों से मिलने का मौका मिल रहा है हमें यूपी वालों से मिलने का मौका मिल रहा है हमें मध्य प्रदेश और उत्तराखंड राजस्थान और दूर दूर के पूरे भारत के किसानों से मिलने का मौका मिल रहा है नहीं नहीं तो हम सोए पड़े थे हमें कास्टों में बांटा हुआ था ये जो सिख है जो हिंदू है जो मुस्लिम है और उसमें भी फिर अलग से और है, जैसे हिंदुओं में जो यादव है जो सैनी है ऐसी ऐसी सिखों में जो मजबी है जो जट है जे खड़ी है, अलग अलग और अब पूरा भारत का किसान एकमत है तो मैं इसके लिए आपको बताई देता हूं कि हमारी बहुत बड़ी जीते हुई है पहले पंजाब में हरियाणा वाले बदनाम किए उन्होंने ਕਿ ਜਾਤ ਅੰਦੋਦਨ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਉਹ ਪੰਜਾਬੀ ਬਹੂ ਬੈਡਿਓ ਕ ਸਾਥ ਬਾਹਰ ਤੇ ਰੋ ਪੂਆ ਉਹ ਪੰਜਾਬੀ ਸੋਚਦੇ ਨੇ ਯਾਰ ਇਹ ਬੰਦੇ ਬੜੇ ਖਤਰਨਾਕ ਹੈ ਔਰ ਆਪਕੋ ਬੋਲਦੇ ਦੋ ਜੋ ਜੋ ਪੰਜਾਬੀਏ ਜਦੋਂ ਖਾਲਸਤਾਨ ਜਾਂਦੇ ਅਲੱਗ ਹੋਣਾ ਚਾਹਦੇ ਹੋ ਹਰਿਆਣਾ ਵਾਲੇ ਸੋਚ ਰਹੇ ਹੋ ਹਾਂ ਯਾਰ ਜੇ ਪਗੜੀ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਵੀ ਖਤਰਨਾਕ ਹੈ ਖਤਰਨਾਕ ਹਮ ਦੋਨੋਂ ਬਾਈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਖਤਰਨਾਕ ਇਹ ਲੋਕ ਅਮਾਨੀ ਅਦਾਨੀ ਔਰ ਉਸਕਾ ਜੋ ਬੀਜੇਪੀ ਆਰਐਸਐਸ ਪੂਰਾ ਕ ਪੂਰਾ ਗਦਵੰਦਰ मोदी ने पूरे के पूरे भारत को एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी बनाने का पूरा प्लान बना रखा था और इसके रास्ते में देखो जीएसटी आई सारे का सारा जो धंधा था चौप्ट कर दिया इसने डिनेटाइजेशन की नोटबंदी की दो दो सौ रुपए के लिए दो दो सौ रुपए के लिए लोग लाइनों में लग के मर गए कोई नहीं बोला अब इस अहंकार हुए बंदे ने सोचा कि हम ये किसान रह गए क्योंकि आपको पता है कोरोना काल आया और हमें तो कोरोना नहीं हुआ तो हुआ आपको भी नहीं होगा और ये मोदी के लिए कोरोना नहीं अफसर काल आया और इस अफसर काल में उसने क्या किया कि उसने सोचा कि किसानों को भी पता नहीं चलेगा और इस कोरोना कोरोना करते करते हम सारे के सारे जो बंदे हैं अंबानी अडानियों को दे दे और आप देखो ਅਮੀਂ ਉਡਾਣੇ ਕੀ ਆਏ ਦੁਗਣੀ ਤਿਗਰੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੇ ਮਾਦੀ ਪਲ ਹੋ ਗਈ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਲੱਗਦਾ ਔਰ ਕਿਸਾਨ ਕੀ ਆਏ ਦੁਗਣੀ ਕਰਦਾ ਕਰਦਾ ਹਮੇ ਇਸਨੇ ਕਾਲਕ ਨੂਰ ਦिए ਸੋ ਥਾ ਕਿ ਲੋਕ ਕੱਥੇ ਨਹੀਂ ਹੋਗੇ ਕਰੋਨਾ ਦੇ ਕਾਰਨ ਕੱਥੇ ਨਹੀਂ ਹੋਗੇ ਪਹਿਲਾ ਸਸਦ ਜਦ ਜੋ ਬਿੱਲ ਪਾਰਟ ਕਰਨਾ ਦਾ ਪੂਰਾ ਕਰੋਨਾ ਚੱਲ ਰਹਾ ਦਾ ਔਰ ਸਸਦ ਨੇ ਮੇਕਰ ਜੋ ਬਿੱਲ ਬਾਦ ਨਹੀਂ ਕਰ ਦिए ਔਰ ਅਬ ਜੋ सर्वरुक्त रुक का सेशन होता है जो जी, तो नहीं। पता है कि चलेगी, तो इसको जी, आप ये किसानों ने दिल्ली घेर लिया और किसान सांसद तो क्या तेरा घर घर और जो अंबानी उड़ानी होकर हमने अदारे कह रहे हैं और एक न अबानी उड़ानी के घर भी घेरेंगे हम और इसे यह लगता है हम शांतिपूर्ण बैठे यही हमारी सबसे बड़ा हथियार है जिला बोरा भाग हुआ शांति कर रहे सभी धर्मों के लोग पूरे देश के लोगों पे उस समय अटवार ने गोली चलवाई हजारों बंदों का कत्ल हुआ लेकिन अटवार कहां बच गया ये मोदी जी और अंबानी डानी हमारे माध्यम से सुन ले आपने जब भी हमारे पे बल प्रयोग करना कर लो हम कुछ नहीं करेंगे लेकिन जब बल प्रयोग करोगे जब हमारा यहां पे खून दिलाओगा या इस बाती से राजगुरु सुखदेव भक्त सिंह पैदा हो गए जो इनको भी नहीं छोड़ेंगे बाद में क्योंकि इनको लगता होगा कि हमारा बल प्रयोग है लेकिन जो हमारे ज़ुबान है वो भी अपने ही है हमारा किसान का एक किसान खेत में होता तो है उसका बेटा सरण पे होता है राजनाथ का बेटा कहा है कुछ कभी लगे बेटे तो हमारे ही मरते हैं भाई को भाई से लड़ाना चाहते हो और ये मोदी जी जब ये आंदोलन मैं कहता हूं छब्बीस जनवरी तक चल गया हो सकता है फौज में भी बगावत हो जाए बहुत देशों में तकते पलते हैं बहुत देशों में तखते पलते हैं जब हुक्मरान जिद्दी हो जाते हैं क्योंकि पहले तो लोकतंत्र है लोकतंत्र में लोग बड़े होते हैं जनता जनार्दन होती है जो हमें खालिस्तानी बोलते हैं वापी बोलते हैं अपोजिशन के बंदे बोलते हैं हम इनको कोई जवाब नहीं देना चाहते हम इ, इस बात को पूरे भारत के लोगों पर छोड़ते हैं क्योंकि जनता जनार्दन होती है जनार्दन नाम भगवान का होता है उसको पता है भारत की जनता से ये बंदे कौन है जो हमारी बहने यहाँ पे छोटे छोटे बच्चों के साथ बैठी है जो हमारे बुजुर्ग ठंड में यहाँ सोते हैं इनको शर्म नहीं आती पोता हुआ अभी मुझे लगता पोता हुआ नहीं था गया हमारा जो प्रधानमंत्री है बधाई दे देने और यहाँ पे किसान आंदोलन में पता ही नहीं कितने सैकड़ों लोग मर गए और ये बंदा सिर्फ और सिर्फ और पता नहीं कैसे ही करता रहता है और ये हमें पारने की कोशिश करता है मैं आपको बता दू गुजरात के कुछ किसानों के साथ मीटिंग हुई मोदी जी ने उनको समझाया ये न्यूज पता किसने चलाई जी न्यूज ने और और उसमें कुछ पंजाब के किसान बैठे हुए दिख रहे थे और जी न्यूज दिखा है कि ये किसान देखो ये किसान है मोदी जी को समर्थन स्मर्थ, दे रहे हैं और उस किसान युवराज सिंह के साथ सुखजिंदर सिंह उसने मुझे अपनी वीडियो जी बना के, के भाई वो जो खुद मोदी के साथ बैठा था वो कहता भाई हम उसके साथ मिलने नहीं गए थे हमारा वहां पे लखनपुर गुरुद्वारा साहब है जो बॉर्डर पे पड़ता है और हमें बोला गया था कि नरेंद्र मोदी मिलना चाहते गुरुद्वारा कमेटी से और हमारे साथ नौ मिनट बात हुई है और नौ मिनटों में हमारा सिर्फ और सिर्फ ऐसी तो उनकी तो तो चाले बाई से बाई ला चाहते हैं और उन्होंने खुद आके खंड रखी बाद में so, आप तकड़े रहो मैं आपका हौसले की ढा देता हूं अब संख्या में की बॉर्डर से लेकिन मैं अपने माध्यम के जरिए और पूरे भारत के किसानों और भारत बाहर हमारे लोगों को अपील करना चाहता हूँ पलवल बॉर्डर है उसमें ज्यादा से ज्यादा लोग आए ज्यादा से ज्यादा किसान आए क्योंकि जो बॉर्डर अभी आपको पता ही होगा शायद कुंडली बंद हो गया शिम्बू बंद हो गया गाजीपुर बंद हो गया गाजीपुर में जब बंद किया सिर्फ तो, न, और लोग थे ट्वेंटी नाइन और अब वहां पर तो उन्तीस हजार से ज्यादा ट्रैक्टर ट्रैली पहुंच चुकी है और आपको पता यह बंद हो गया जो आगरा राजस्थान वो बंद हो गया और सारे बॉर्डर का अब दिल्ली का दिल भी बंद होगा और आने वाले समय में यह आंदोलन जितना भी लंबा खींचे गे खींच तो इसलिए रह के हम थक जाएंगे लेकिन आ, इस, इसको पता नहीं कि जिसने अपने खेतों में हल हाँ चलाया सारा सारा दिन वो वाला नहीं है थक तो आप खड़े तो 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 हो गए इतना कहता हुआ आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं आपको सलाम करता हूं गुरुप्रीत जी, का जी की पर। आपका बहुत बहुत धन्यवाद देखो मेरी सभी वक्ता साथियों से निवेदन है जो बात पहले एक आदमी कह दे उस बात को दूसरा ना कहे क्योंकि समय बर्बाद